नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल साइड चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है गाइस। अगर आपके पास सैमसंग का स्मार्टफोन है और अगर उसमें साउंड या वॉइस तेज नहीं आ रहा, क्लियर साउंड नहीं आ रहा कॉल आने पर भी, या कोई हम मीडिया ऑडियो वगैरह सुनने पे, तो आज के इस वीडियो में मैं पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा। अगर आपके पास सैमसंग का फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो उसे कैसे सॉल्व करना है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है गाइज, वीडियो को प्लीज़ एंड तक ध्यान से देखना। और इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उन सबकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिलती रहे गाइज। तो गाइस चलते हैं वीडियो की तरफ, शुरू करते हैं। तो देखिए, अगर आपके पास कोई भी सैमसंग का स्मार्टफोन है तो आप उसमें क्या क्या सेटिंग कर सकते हैं जिससे आपकी ऑडियो की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए, तो उसके लिए ध्यान देना, ठीक है। तो मेरे पास ये सैमसंग गैलेक्सी S21 FE स्मार्टफोन है, जो मतलब 1-2 साल पुरानी स्मार्टफोन है। तो सारे इसमें एंड्रॉयड वर्जन लेटेस्ट इसमें अपडेट हुए हैं। तो मैं सबसे पहले देखो, अगर स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही, मतलब बहुत तेज़ आवाज़ नहीं आ रही, वैसे तो इसमें स्टूडियो स्पीकर आता है, बट फिर भी क्या होता है कि फ़ोन में कुछ सेटिंग्स ऐसे हो जाती हैं जिसके वजह से साउंड की प्रॉब्लम आ जाती है। कॉल आने पर सुनाई नहीं देता, कोई हम मीडिया को देखते हैं, कोई यूट्यूब वगैरह देखते हैं तो उसमें आवाज़ सही से सुनाई नहीं देता। तो उसके लिए सबसे पहले सिंपल आपको करना क्या है, आपको आ जाना है फ़ोन के मेन सेटिंग में, यहाँ पे सेटिंग में, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा साउंड्स एंड वाइब्रेशन का, आपको इसमें क्लिक कर लेना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ये हमारा वाइब्रेशन मोड पे है, ठीक है। सबसे पहले ये चेक करना कि आपका फ़ोन में जो मतलब मोड है वो वाइब्रेशन पे है या साउंड्स में है। जब तक ये साउंड्स में नहीं आएगा तब तक आपके फ़ोन में कॉल वॉल आएगा तो आपको सुनाई नहीं देगा, मैसेज नोटिफिकेशन आएगा तो कोई भी सुनाई नहीं देगा। तो सबसे पहले आपको कर लेना है साउंड पे, ठीक है। अब देखिए, साउंड पे करने के साथ ही यहाँ पे लिखा हुआ है वाइब्रेट वाइल रिंगिंग, यानी कि जब भी कॉल आएगा वाइब्रेट के साथ रिंग करेगा। ये ऑप्शन को आप इनेबल करना चाहते हो या ऑफ, आप इसे इनेबल कर सकते हो, मैंने इसे इनेबल किया हुआ है। अब क्या करना है, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम साउंड का, आपको इसमें क्लिक कर लेना है। इसमें क्लिक करने के बाद सिस्टम साउंड वाले ऑप्शन को एक बार चेक कर लेना, ये कम बढ़ती तो नहीं है, मैंने इसे फुल में कर रखा हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन और ध्यान देना आपको, टच इंट्रैक्शन। जब भी आप टच करते हैं तो उसमें हल्का सा साउंड सुनाई देता है, तो वो भी इसमें इनेबल किया हुआ है, मैंने पहले से कर रखा हूँ। डायलिंग पैड कीपैड, इसे भी इनेबल कर लो। सैमसंग कीपैड, इसे भी इनेबल। चार्जिंग भी, इसे भी। मतलब ये सारे जो भी मतलब आप यूज़ करोगे तो हल्का सा साउंड आपको नोटिफिकेशन सुनाई देगा, जो सुनने में काफ़ी अच्छा लगता है और आपका यूज़र इंटरफेस को भी इन्हेंस करता है। अब इतना करने के बाद एक मेन ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे वॉल्यूम का, आपको इसमें चले जाना है। वॉल्यूम वाले में जाने के बाद देखिए, अगर आपका रिंगटोन का वॉल्यूम फुल है, यानी कि कोई भी आपके पास कॉल आएगा तो आपको रिंगटोन की वॉल्यूम बहुत तेज सुनाई देगा, मतलब फुल आवाज़ में सुनाई देगा। ऐसा नहीं कि पता नहीं चलेगा आपके फ़ोन में कि फ़ोन आया नहीं आया। दूसरा, मीडिया देखो यहाँ पे ऑफ है, इस टाइम मीडिया का जो साउंड है ऑफ है, यानी कि कोई भी मीडिया वगैरह चलेगा तो उसमें आवाज़ नहीं सुनाई देगा। यूट्यूब वगैरह चलाओगे तो आवाज़ नहीं सुनाई देगा। तो उसके लिए क्या करना है, आपको इसे कर लेना है फुल, ठीक है, या फिर अपने हिसाब से कम बढ़ती आप इसमें रख सकते हो। तीसरा ऑप्शन आता है नोटिफिकेशंस का। नोटिफिकेशन कोई भी, जैसे व्हाट्सअप मैसेजेज या फ़ोन से रिलेटेड कुछ भी एसएमएस आते हैं तो उसमें क्या होता है, नोटिफिकेशन साउंड आता है, तो उसको भी मैंने फुल किया हुआ हूँ ताकि कोई नोटिफिकेशन आए तो तुम्हें तुरंत पता चल जाए। सिस्टम साउंड, यानी कि सिस्टम के अंदर कोई भी अगर अपडेट्स आते हैं तो पूरे सिस्टम से रिलेटेड यहाँ पे साउंड आपको सुनाई देगा, ठीक है। करने के बाद लास्ट ऑप्शन मिलता है यूज़ वॉल्यूम कीज़ फॉर मीडिया, यानी कि मीडिया जो ऑडियो वीडियो आप सुनते हो देखते हो तो उसके लिए भी आप इसे इनेबल करके रख सकते हो, जैसे मैंने इसमें किया हुआ है, ठीक है। इतना करने के बाद अब यहाँ से वापस आ जाना है बैक, और यहाँ पे कोई ज़्यादा और ऑप्शन आपको नहीं मिलता है गाइज, ठीक है। साउंड क्वालिटी में एक बार आपको चेक कर लेना है, जो साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स है आपको इसमें चले जाना है। और यहाँ पे जाने के बाद देखो, इसमें डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट करता है तो मैंने पहले से इसे इनेबल किया हुआ हूँ, ठीक है। इक्वलाइजर में जाके आप साउंड की जो वेव है आप उसे अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, मतलब नॉर्मल रखना है, पॉप रखना है, क्लासिक रखना है, जैज रखना है, रॉक या कस्टम। तो मैंने कस्टम में किया हुआ हूँ, आप अपने हिसाब से इसे चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। इतना करने के बाद अब यहाँ से आ जाना है बैक, और एक ऑप्शन मिलता है आपको अडेप्ट साउंड का। अडेप्ट साउंड पे मैं आपको जाकर दिखा देता हूँ ये होता क्या है। अडेप्ट साउंड का मतलब होता है कि यहाँ पे देखिए, होता क्या है कि जैसे यहाँ पे कई सारे ऑप्शन है, मतलब मैंने लास्ट वाला ऑप्शन एनेबल किया हुआ हूँ तो इसका मैं बता देता हूँ है क्या।
ओवर 60 ईयर ओल्ड, यानी कि 60 साल के जो आगे का जो पर्सन है उन्हें तेज़ सुनाई देता है, मतलब उन्हें हल्की आवाज़ सुनाई नहीं देता। तो इस ऑप्शन में अगर आप इनेबल करके रखोगे तो आपको साउंड ऐसे सुनाई देगा जैसे 60 साल के बंदे के सुनने की जो क्षमता होती है तेज़ सुनने की, उस टाइप के साउंड आपको सुनाई देगा। ठीक है, इतना करने के बाद अब वापस से यहाँ से आ जाना बैक। अब आपको कुछ नहीं करना। ठीक है, अब जब आपने इतनी सारी सेटिंग कर दिया, अब आपके फ़ोन में चाहे कॉल आए आपको तेज़ आवाज़ सुनाई देगा, नोटिफिकेशन आए उसकी भी आवाज़ सुनाई देगा, ऑडियो वीडियो आप देख रहे हो सुन रहे हो उसकी भी आवाज़ आपको सुनाई देगा, यानी कि आपने पूरी साउंड सेटिंग कर ली है। तो इस तरीके से आप अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन में, आपके पास चाहे सैमसंग का हो, वीवो का, किसी भी स्मार्टफोन हो, हर एक में ये साउंड एंड वाइब्रेशन वाली सेटिंग होती है, जिसके मदद से आप अपने फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा अगर कॉल वॉल में आवाज़ नहीं आ रही, कोई भी साउंड की प्रॉब्लम है उसको आप फिक्स कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आज की इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।